मध्य प्रदेश की शिक्षा व्यवस्था की पोल खोलते इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि किस तरह एक सरकारी स्कूल की महिला टीचर क्लास में सोने की प्रैक्टिकल कर रही है। आप देख सकते हैं कि यहाँ क्लासरूम में बच्चों के स्कूल बैग तो बिखरे हुए हैं, लेकिन पढ़ने वाले छात्र नदारद हैं। वहीं मास्टरनी साहिबा जमीन पर ही लेटकर खर्राटे भर रही हैं। मैडम के स्कूल में सोने का यह वीडियो बनाकर ग्रामीणों ने सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया है। शिक्षा विभाग की पोल खोलता यह वीडियो शहडोल जिले के ब्यौहारी ब्लॉक के अहमा खेरवा शासकीय प्राथमिक स्कूल का बताया जा रहा है। ग्रामीणों द्वारा बनाया गया ये वीडियो वायरल होने के बाद से लोगों में बेहद चर्चा का विषय बन चुका है। वहीं इस मामले को लेकर जिला शिक्षा अधिकारी फूल सिंह मरपाशी भी इस मामले में कुछ भी कहने से बच रहे हैं।